अब टाटे पे छेड़ जो मत बस छेड़ जो मत रसगुल्ला अब तो पण पेटो बांध रहा तो फिर सब जान जाते कि नारायण बाबू थोड़ा ये काई मुर सादे जी वो वो किरण बाबू बना के ना साथियों या साथी अरे करोड़ी या बरसात बरसाबा को अबे मेरे साहब को फोटो भेज दिता रे कि नारायण बाबा के दिन पड़े छे ये कोड़वा करे दे रे या टूटे कोड़ा सु या तो उंडे पड़े जन टूटे जाओ वो मो कोड़ा पड़े टूटे ये या तो यार वैसे या तो गद्दो बदन तो देखो का देखती मैं अरे प्लास्टिक काई ओम जय इन खोट दिखाने ई में तो बरच गैस ई में तो ये सारे जो इधर देख इन इन्हें डालो डाला गैस तुम डालो सोडियम क्लोराइड या काई ब्राक बरसो लोग आया काई मावलो ही में इन डालो सोडियम क्लोराइड अच्छा ये खराब हो गई वो ये कौन है खराब तो खराब को नहीं हो ये तार कोड लाग रहा जे अंडा बैटरी डाला जी मैं ये बैटरा काट दिया सब बैटरी में छनी ये बैटरा बंद कर दिया बंद कर दिया यार ये बरसो अरे बड़गोरे बैंड जो चूता बना रहा ऑर्डर खा रही थी अब बना रहा चूतिया वीडियो बन को फोटो तेरे का साइड को कोड़ को म्याओ वजन चकाई ये कोड़ आ रहा जो अब ले बानी ने वो बादराम डोल रहे हो क्यों वो एक टूट को जिनेर बेटी सुधा ओए यार ये तो कोई पंख काई कोन रे चूते बड़ा बगा काई बंदा कोन बरे चलो बंदाड़ो बेर काम संभालो ए ओ छोरियो जा रहे में तो करो आप तो कतरी खे चली तू बाटू शादी तो बेच के यार आगे फट आड़ लागो ने मैं बेसंगा गई ने ये की टांग यार ये बड़ा थोड़ी वीडियो बन पेटो मंगाओगे तो यार मैं मंगा लिया चलो चलो काम करो अगर फोटो अगर पेटो बांध रहा तो फोटो चढ़ा था बोलो ये कहिया भाई जो वीडियो बरसाओ लो दुनिया ने चूते बना दिया है साला अन्याय कर दिया भाई एक दो और खाई आवाज ना आवाज गाड़ी दो आवाज ले देखो बड़ा भाई बोला एक भाई का सारे एक दो और खा अरे काहे कर रहा तो काहे यार जो आती से दूर में जी मैं जागू ना आए कह रहे थे कचा अगर ते नहीं हेरता ना तो मैं शाम हो जाती हेरता हेरता कोड़े हेरता ही जंगल में ला दे को ला दे दे ओके तुम डोल रहे यार ट्राई कर दे ये मिली शादी रोज ना भोपाल एक दो खेलो उनका खेलो यार हाँ से यार ये तो बंदा देखा जॉन देखा देख लिया जी और क्या यार ये बरसा से कहते एडमान यार मैं क्यों बनाता बोलो तो यार मैं क्यों यार हो राम अरे यार हो शर्म करो शर्म है जो अपना बंदा हो ना खराब कर रहा तो मैं ले जाएगा तुम्हें फिल्टर होता ना अकेला नाच करा था तो ये बाजार वो आचार्य मिले थे ना मीठे मीठे पानी ये टूट को कहीं पड़ी है और रेंज इसकी क्या वो कनेक्टिविटी हो गई थी तो तेज चलाया था वो भी आइडा थे वो तो भूल चाप रहे हैं ये तो यार अमेरिका का पर बेवकूफ बना भागा बस कहां कैमरा यही तो चुके ये टूट को कैमरा से हां ये उंडर टूट पड़ को भाई अभी तो क्या है ये पूरा सर्च कर रहे हैं यहाँ का वातावरण जलवायु ये सब देख रहे हैं भाई पानी क्यों नहीं आ रहा है ना तो करवाएंगे अभी तो इनको महीना 15 दिन लगेगा बरसात अंदर करवाएंगे 100%। यार बड़ा सी डेढ़ दिन में आप समझ नहीं रहे वो जो चीज़ जिससे होगा उसी से होगा ना हनुमान हाँ वो बड़वाव थे को ना अपने हेलीकॉप्टर हाँ जी का मैंने आदमी बैठा रहा आदमी छुड़ा दियो बैठ जो ऐसे कहीं से मैं सही करे तो यार बरसात हुई हो तो और बड़ हुई हो तो
अरे यार ख्याल करे दो तो आज भर से काल भर से मैं जा तो कौन भरसा से या बात यूं कतरो सामान माल वो रे नहीं सामान कतरो माल थी मैं अतरो ही काम अतरो सही अतरो कोई काम नहीं। बस और क्या 1.5 किलो वजन इशू डॉलर है अरे यार बनाओ 200 ये इना उड़ावला कहीं हां ये तो वातावरण चेक करे बारिश आ ले जाएंगे अभी तो वो हो गया ना ये डैमेज हो गया तो इसको वापस रिपेयर होगा ये कि ले आते कहीं ये दो नहीं ले आते मतलब थोड़ा सा करे तो मैं तुम मजाक समझ रहे हो मशीनरी है जी देखो आप जानते हो नारायण बाबू डायलॉग जोड़ता है कोई गाल टूट का पड़पड़ा के निकालना देखो फिर भी मिल गया इनको आ रहा तो नहीं आगन तो तीन हाँ कौन कर दो मन के वैसे कि नहीं देख रहा है काय मन के बात अंदर कौन आ रहा सारा से आकर दे क्या छोटा ऐसी तो ड्रेस हाँ तो कहाँ पसीना भी गिर जाएगा ये अभी वापस भी आज मिला ही शिवा कतरी मेहनत कर ना रे वो चुप चुप के अपने को अपन शाम तक क्या ये तो ये क्या है कि ये इन बंद कर दिए ना खाएंगे